explore different areas like innovation, startups, and environmental. With warm greetings, it gives me great pleasure to welcome you all to today's session on butterfly conservation. We'll take a peek into the intimate world of these winged jewels. We'll learn about their lives, defense mechanisms, survival, and on how to attract them to our own backyards. Before we get started, I'd like to tell you that you all will have the opportunity to ask questions and answers at the end of the webinar. And for that, you can type your queries, any questions you have, in the chat box, and we will address them at the end of the presentation. Feedback link will be shared with all of you. You have to fill your details in that form and you will receive your e-certificate. Now, I would like to request our Director General, Professor Praveen Suneja sir, to say a few words and motivate us. Good morning all. Professor Ishtiaq Ahmed, welcome to this webinar and thanks for enlightening us with this subject, which when I first heard, I got surprised that how come in a technical institute, my team has chosen this. And thanks to the organizing team also to choose something which jo leak se hatke hai thoda sa. So that has given me immense pleasure. Now, today in this world when people are not caring about their own relatives and friends and those on the road, somebody thinking about conserving a very tiny creature which is so beautiful but forgotten. People worry about lions and tigers, but I first time hearing that somebody is talking about butterflies. Yeah. Now to tell you, in 1992, I had the opportunity to be in UK for a long tenure. So me and my wife were staying in a hotel. So when you have nothing and you are going through that honeymoon period, you tend to look at all the brochures which are lying in the lobby. So when, and I had a daughter who was 6 months old. So when we encountered, there was one, some butterfly park, some 12 kilometers away from a hotel. So I had a car, we just picked up and we just drove down to that place. The moment we got there, we found that there was some lady greeting us, some old lady, she treated us. We all had to shell out about £2 to get in there. But to our surprise, there were already 20 children inside. This was nothing but a family-run butterfly park in which they had converted the whole space and breeded butterflies of different kinds. Obviously, they were telling about the history and all that. So when this subject was brought to me, that was my first encounter with that. And today, after 28 years, it will be the second one. So I'm sure all the participants are going to learn more and more how to conserve and how to basically go about caring for, and with this butterfly example, for so many other tiny creatures whom we should be caring about. So thank you, Professor Ishtiaq, for picking up this subject. You are doing a very noble work and I'm sure the flag will continue to flourish. Thank you. Thank you so much, sir, for your enlightening words. I'm very delighted to introduce today's speaker, who is a very prominent and a laureate, Professor Ishtiaq Ahmed sir, Education Officer at Conservation Education Center, Bombay Natural History Society, Delhi. He joined the Conservation Education Center, Delhi at Asola Bhatti Wildlife Sanctuary in 2007. Ishtiaq sir has a specialization in fish and fisheries. He is a naturalist and in Asola Bhatti Wildlife Sanctuary. He was involved in biodiversity survey in 2010 with Forest Research Institute, Dehradun, in Asola Bhatti Wildlife Sanctuary, and also in Asian Bird Fowl Census 2009 in Hariki, Punjab, and in Okhla Bird Sanctuary every year. He is also involved in the development of medicinal and butterfly gardens. He regularly conducts biodiversity survey and enjoys conducting nature trials for schools, colleges, families, and corporate bodies. He organizes special theme-based walks, workshops, and events. In this webinar, he will share with us our insights about the butterfly and how we can contribute to save this beautiful creature. Now, I will hand it over to Professor Ishtiaq sir. Thank you. So, all of you see the screen? Hello?
Yes, we can hear. Yeah. The screen is seeing all of you, sir. सबको दिख रहा है स्क्रीन? Yes, sir. It is visible. स्क्रीन सबको दिख रहा है? Yes, I am able to see a blue butterfly, big one. Yeah. Great. So very good morning and namaste pradam all of you for this butterfly gardening webinar. And we celebrating every year in the September butterfly month हमारा celebrate करने का बहुत एक ऐसा idea आया कि हर महीने हमने कुछ thematic divide किया. जुलाई को हमने moth जो हमारा इसका भाई है इसके बारे में बताया. अगस्त में हमने ड्रैगन फ्लाई मंथ मनाया और सितंबर को हमने पूरी तरह से बटरफ्लाईज के ऊपर डिवोट किया. बटरफ्लाईज हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंस है, अभी डायरेक्टर सर ने अभी आपको बताया था कि जब यूके सर गए तो वहाँ पे देखा कि किसी ने एक बटरफ्लाई पार्क गार्डन डेवलप कर रखा है. हमारे यहाँ इंडिया में सोचो इतनी डाइवर्स हमारा कंट्री है. हमारा इको टूरिज्म केवल वो लायन और टाइगर बेस्ड है. ये अगर हमारा बटरफ्लाईज इतना कलरफुल क्रिएचर है, कल तक हमारे पास कितना दिखता था. अगर हम लोग कुछ सोचते हैं तो हमें इंसेक्ट की दुनिया देखनी चाहिए और सोचनी चाहिए कि क्यों इम्पोर्टेंस है इसका. और हमने जो जंगल थे उसको तो कंक्रीट में बदल दिया, तो कंक्रीट के साथ साथ अगर हम इनके लिए भी कुछ करते हैं तो हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य होगा कि ये दिखने लगेंगी. ये फ्लाइंग क्रिएचर है हमारा, ये वापस आ सकती है. आप जो ये वाला पोर्शन देख रहे हैं जो एक छोटा सा कुछ प्लांट्स है जिसमें फूल है, उनकी पत्तियां हैं, तो बटरफ्लाईज की जो दुनिया है वो उनका स्पेसिफिक प्लांट है. कि अगर Hello. कुछ स्पेसिफिक प्लांट वहां पे वो नहीं Hello. है. सॉरी टू इंटरप्ट यू सर. सर आपके साइड में एक लाइव के पास में एक मिनिमाइज का बटन आ रहा है स्क्रीन पे, उसे आप क्लिक कर दीजिए प्लीज. हमारे पास तो नहीं है. यहाँ स्क्रीन जहाँ दिख रहा है उस पे लाइव के पास में आ रहा है ये इसी के नीचे सर, यही मिनिमाइज. नहीं और तो कुछ दिख नहीं रहा, यही एक आ रहा है. हाँ सर, यही क्लिक करना है बस आपको, ये जो माइनस साइन है जी. थैंक यू सर. अभी हट गया. ओके थैंक यू. तो ये आपका जो पोर्शन हमने कहीं पे भी आप डेवलप कर सकते हैं. आप 10th फ्लोर पे रहते हैं, 12th फ्लोर पे रहते हैं, 17th फ्लोर तक रहते हैं, तब भी आप इसको आसानी से डेवलप कर सकते हैं. और ये बटरफ्लाईज वो अपने प्लांट को सर्च करते हुए आपके घर तक जा सकती, बिकॉज ये फ्लाइंग क्रिएचर है. और हमने पहले बताया कि बटरफ्लाईज का स्पेसिफिक अगर प्लांट है तो आपके घर पे वो जाएगी और वहाँ पे एग लेइंग करेगी और अपनी लाइफ साइकिल को पूरा करेगी और आसानी से वहाँ पे आपको बहुत सारी बटरफ्लाईज देखने को मिल सकता है. और जो ये राउंड में जो बटरफ्लाई है, पेंटेड लेडी बटरफ्लाई है, ये दुनिया में हर जगह दिखती है. इंडिया में हर जगह दिखती है, ये माइग्रेट करती है, बहुत लंबे दूर तक जा सकती है. तो आप अगर कहीं पे भी है इसके प्लांट है तो आप पेंटेड लेडीज को भी आसानी से देख सकते हैं. तो इस बटरफ्लाई गार्डन को बनाने का, बात करने का एक मुहिम है हमारा सितंबर में कि किस तरह से हम लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, जिसमें हमने पूरे इंडिया के लगभग 52 ऑर्गेनाइजेशन जो रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है उनके साथ ज्वाइंट हैंड किया. जो इसमें हमारा BNHS मेन जो बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी वो लीडर है, इसमें लीड कर रहे हैं इसको. और इसमें 50 जो ऑर्गेनाइजेशन है और यूनिवर्सिटीज है उनके साथ हम मिलके ये काम कर रहे हैं. और हर स्टेट में, हर डिस्ट्रिक्ट में इसको हम देख रहे हैं कि किस तरह से बटरफ्लाई को कंजर्व किया जा सकता है. तो इसमें हमने बिग बटरफ्लाई काउंट एक वो बनाया कि आप 14 से लेकर के 20 तक में आप आसपास कहीं भी रहते हैं जहाँ थोड़ा ग्रीनरी एरिया है या आपका लॉन है, तो उसमें आप 30 मिनट काउंट करते हैं. 30 मिनट काउंट में आपको जो भी बटरफ्लाईज दिखती है तो आप एक आई नेचुरलिस्ट एक ऐप है उसको डाउनलोड करके उसमें आप अपने नंबर्स डाल करके या उसमें एक सीट है उसको फिल करके आप नीचे जो ईमेल आईडी है उस पर सेंड कर सकते हैं. हमारी बहुत सारी एक्सपर्ट टॉक्स डेली चल रहे हैं, उसको आप ज्वाइन करके इसके बारे में नॉलेज ले सकते हैं. बटरफ्लाई के ऊपर अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो वो भी आप लिख करके डाल सकते हैं. फोटोग्राफी जो है आप कोई भी आप हर के पास में, हर स्टूडेंट के पास में, हर प्रोफेसर सर के पास में आजकल मोबाइल अच्छे कैमरे वाले हैं, तो आप किसी भी क्लिक करना चाहे तो फोटोग्राफी क्लिक कर सकते हैं या वीडियोग्राफी कर सकते हैं.
या आप इसके आस पास में आपके कोई भी ऐसे प्लांट है जिस पे वो अपना लाइफ पूरा कर रही है, उसका आप लाइफ को पूरा करते हुए फोटोग्राफ्स कर सकते हैं। तो इस तरह की मुहिम है कि एक छोटे छोटे से आप ज्वाइंट हैंड होकर के, बिकॉज एज ए सिटीजन साइंस हम लोगों को सबको मिलकर के किस तरह से इस इंसेक्ट को फिर से वापस बुला सकते हैं। और इससे केवल हमारा एक सिस्टम नहीं है, अगर हम किसी भी डिग्रेडेबल हैबिटाट की स्टडी करते हैं तो उसका जो सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है बटरफ्लाई। तो अगर हैबिटाट स्टडी में हम इसको यूज कर रहे हैं स्टडी के लिए, अगर आपका कोई भी ग्लोबल वार्मिंग्स का आप देख रहे हैं, क्लाइमेट चेंज का अगर स्टडी कर रहे हैं, तो उसमें मेन मोस्ट इम्पॉर्टेंट आपका पार्ट हमारा आपका बटरफ्लाईज का है। आपके फूड चेन का जो सबसे इकोसिस्टम का फूड चेन का जो पार्ट है वो आपका है, और सबसे इम्पॉर्टेंट रोल इसका पॉलिनेटर का है कि आपको जो भी जो शाम को सुबह को आपके प्लेट में जो खाना आ रहा है तो इन पॉलिनेटर्स की देन है। तो एक बार खाना खाने से पहले हम इंसेक्ट को थैंक्स तो बोलना ही चाहिए। तो इसके लिए हमने ये मुहिम छेड़ा है कि किस तरह से इसको फिर से वापस हम बुला सके। सो बटरफ्लाइज जो हम अभी बात कर रहे हैं, बटरफ्लाइज और मौत दोनों कजिन है, एक रात में है और एक दिन में है। बटरफ्लाइज एंड मौत आर बिलोंग टू लेपिडोस पटेरा। लेपिडोस मीन्स जो होता है स्केल्ड विंग। जब हम लोग घर बनाते हैं तो अपने घर में बहुत सारे मोजैक लगाते हैं, टाइल्स लगाते हैं, तो इसका विंग जो है, यू सी द विंग विंग पैटर्न, इसका ये पूरा मोजैक है। इसमें छोटे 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 बहुत सारे हुए हैं और कलर वेरिएशंस इतना होता है इसमें, कलर पैटर्न्स इतने होते हैं कि बहुत सारे आप हर कलर को आप इसमें मॉनिटर कर सकते हैं। तो फ्लाइंग पैटर्न पे इसके विंग मॉडिफाइड है, और इसका जो विंग स्केल आप जो बड़ा वाला ये देख रहे हैं, तो एक जो सबसे लंबा माइग्रेशन करने वाला स्पेसीज है जो मोनार्क बटरफ्लाई जो इंडिया में नहीं मिलता है, ये मैक्सिको से कनाडा जाती है, 4000 किलोमीटर का माइग्रेशन करती है। और जब वो मैक्सिको से कनाडा जाती है तो 4 टाइम में वो पहुंचती है, 4 जनरेशन अपना कंप्लीट करने के बाद उसका लास्ट 4th जनरेशन वो कनाडा पहुंचता है। लेकिन जो कनाडा से जो 4th जनरेशन वापस आता है तो सिंगल जनरेशन वो मैक्सिको पहुंचाता है। तो इट इज अ वेरी ब्यूटीफुल माइग्रेशन ऑफ दिस मोनार्क बटरफ्लाइज। आप इसको बहुत सारी मूवीज है वो भी आप देख सकते हैं। तो ये एक इंसेक्ट की दुनिया है, एक बटरफ्लाइज का विंग पैटर्न है कि विंग्स किस तरह से क्यों इम्पोर्टेंस है वो आगे आपको हम बहुत सारी बात करेंगे। सो एक बटरफ्लाई जो है वो आपका एक फिंगर है, एक इंसेक्ट आपका फिंगर होता है। एक फिंगर में आपका 3 पार्ट है। फर्स्ट पार्ट जो उसका ये हेड है, सॉरी ये हेड है, देन उसका ये सेकेंड पार्ट ये थोरैक्स है, और थर्ड पार्ट एब्डोमिन है। उसकी जो हेड में इसका एंटीना होगा, 2 एंटीना होता है, 1 प्रोबोसिस होता है जो कि ये लिक्विडिस नेक्टर को फ्लावर से सक करने का काम करता है, और कंपाउंड आइज होता है। और जो इसका एंटीना का जो काम होता है कि अगर बायलकली कोई बर्ड या कोई प्रीडेटर इसके विंग को डैमेज कर देता है तो उड़ने में उसको बैलेंसिंग ऑर्गन का काम करता है। और दूसरा काम जो है कि अगर मेटिंग के टाइम में अगर फीमेल बटरफ्लाई सेक्स फेरोमोन सिक्रीट करती है तो ये मेल अपने एंटीना से उस फेरोमोन्स को परसीव करता है, तो ये कम से कम अगर 1-2 किलोमीटर दूर है फीमेल तब भी उसको ऑब्टेन कर लेता है। तो दिस रोल ऑफ दिस एंटीना। अगर कंपाउंड आइज उसको साइटिंग का काम करता है, केवल रेड कलर को छोड़ करके बटरफ्लाई हर कलर की आईडी कर लेती है। थर्ड थिंग्स, इसका जो थोरैक्स है, थोरैक्स में 3 सिगमेंट होता है, 3 सिगमेंटेड होता है, इसमें हर सिगमेंट में 2 पैर होते हैं इसके, तो 3 सिगमेंट इज इक्वल टू 6 लेग। 6 लेग ज्वाइंट, इसका लेग जो होता है ज्वाइंटेड होता है, तो ज्वाइंटेड लेग मीन्स आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा मीन्स ज्वाइंटेड लेग, जिसमें वो इंसेक्ट होते हैं जिसमें पैर उनके जुड़े हुए हैं, और 2 पैर जो होते हैं इनके पंख होते हैं। तो थोरैक्स 6 लेग्स एंड 2 पेयर विंग्स। लेकिन जो एब्डोमिन है, एब्डोमिन फ्री होता है, इसमें से कोई भी ऑर्गन बाहरी अटैच नहीं होता है। एब्डोमिन 10 सिगमेंटेड होता है, इसमें 10 भाग होते हैं। 10 भाग में जो इसका डाइजेस्टिव सिस्टम, रिप्रोडक्टिव एक्सक्रीटरी सिस्टम, रिस्पायरेटरी सिस्टम, और सबसे इंपॉर्टेंट है इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम। मेल और फीमेल का एब्डोमिन थोड़ा सा मेल
फीमेल का थोड़ा बड़ा होता है और फीमेल का मेल का छोटा होता है. बिकॉज व्हेन दिस मेटिंग टाइम दे इंसर्ट दोज स्पर्मेटोजोआ इनसाइड द बॉडी ऑफ द फीमेल, द स्वेलन एब्डोमेन्स दे हैव द फीमेल. तो ये एक इंसेक्ट है, ये फ्लाइंग क्रिएचर है, ये हर जगह देखने को मिल सकता है, बशर्ते कि इसका अपना एक नेचुरल हैबिटेट हो. तो उस नेचुरल हैबिटेट में ये कैसे रह सकता है? सो यू कैन सी दिस मॉथ एंड बटरफ्लाई, ये आपका बटरफ्लाई और ये मॉथ है. तो इसका अगर फिजियोलॉजिकली और एनाटॉमिकली देखते हैं तो इसका विंग भी समान है, एक साथ एक जैसा है, इसका हेड थोरैक्स एब्डोमेन भी सेम है, लेकिन जो एंटीना है इसका एंटीना, बटरफ्लाई का जो एंटीना होता है वो क्लब शेप होता है, थोड़ा सा स्वाइलिंग होता है, उसके बल्ब टाइप में होता है, और लेकिन जो इसका मॉथ का एंटीना हेयरी होता है. मोस्टली मॉथ्स आर स्मॉलर इन साइज, छोटे होते हैं, और बटरफ्लाइज थोड़ी बड़ी होती है, और बटरफ्लाइज आर सो कलरफुल, लेकिन आप मॉथ में भी बहुत सारे कलरफुल मॉथ को देख सकते हैं. ये 150 मिलियन ईयर्स से चले आ रहे, दे हैव द एवोल्यूशनरी मॉडिफाइड, द मॉथ्स आर द एवोल्यूशनरी कजिन ऑफ दिस बटरफ्लाई. ये इसका ही भाई है, लेकिन एडॉप्टेशन की हमको खाना कब खाना है, हमारा टाइम कब है, किस टाइम हमको ज्यादा एक्टिव होना है. तो मॉथ आर मोस्टली नॉक्टर्नल, लेकिन आप कुछ मॉथ को दिन में भी देख सकते हैं, फ्यू आर द डायर्नल आल्सो. सो बटरफ्लाईज आर डायर्नल, बट फ्यू बटरफ्लाई यू कैन सी नॉक्टर्नल आल्सो, तो कुछ रात में भी देखने को मिल सकता है. तो मोस्टली बोथ आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स, दे आर दिस फ्लाइंग क्रिएचर, दे आर मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर आवर क्रॉप सिस्टम, कि अपने जो भी खेती है, जो भी हम फ्रूट्स, जो भी उनको पॉलिनेट करने का काम इनका बहुत अच्छा है, और सेकेंडली कि हमारे इकोसिस्टम का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इसलिए है कि फूड चेन का होना बहुत मस्ट है, तो दे रोल, दे प्ले द ग्रेट रोल फॉर द फूड चेन ऑल्सो. सो हम लोग बदर्ड होते हैं कि बहुत सारा बटरफ्लाई अगर देखना है तो उसके लिए तो बहुत सारा खाना चाहिए, उसके लिए अच्छे अच्छे फ्लावर्स चाहिए, तभी हम बटरफ्लाईज को देख सकते हैं. ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर बटरफ्लाईज को फ्लावर नहीं भी है तब भी वो रह सकती है, लेकिन उसको उसका अपना स्पेसिफिक प्लांट चाहिए जिसपे वो एग लेइंग करती है. तो अगर स्पेसिफिक प्लांट है तो वो आसानी से आप देख सकते हैं उस बटरफ्लाईज को, लेकिन अगर उसका स्पेसिफिक प्लांट नहीं है तो कितना भी आप फ्लावर लगा दो, नेक्टर के लिए आएगी और वहां से वो चली जाएगी, हर सीजन में आपको देखने को नहीं मिलेगी. तो फर्स्टली यू सी दिस बटरफ्लाई, दे आर सिटिंग ऑन द फ्लावर, दे इंसर्ट देयर प्रोबोसिस इन साइड द फ्लावर, दे सक द नेक्टर, जो इसका फ्लावर का जो लिक्विड सब्सटेंस होता है उसको ये सक करती है, और जब ईसा कर लेती है तो अपने प्रोबोसिस को फिर क्वाइल्ड कर लेती है और फिर वो फ्लाइट करने लगती है. अगर फ्लावर नहीं है आपके आसपास में, आपके कैंपस में, अगर छोटे से एरिया में थोड़े स्टोन्स है, पेबल्स है, तो अगर सन रेज से वो ड्राई हो जाता है, अगर हमारा माली भैया उसमें थोड़ा पानी स्प्रेड कर देता है, तो जो इसके अंदर का जो सॉल्ट होता है वो बाहर आने लगता है. तो मोस्टली जितने भी मेल बटरफ्लाई होते हैं वो इस पे आते हैं आपके पत्थर के ऊपर में और बैठ करके उसका सॉल्ट लेते हैं, बिकॉज सॉल्ट आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर द मेल. फॉर द मेटिंग टाइम्स दे इंसर्ट दो सॉल्ट एंड द स्पर्मेटोजोआ फॉर द फीमेल बॉडी. जितना बॉडी में सॉल्ट रहेगा उतना एग उसका स्ट्रांग होगा. तो सॉल्ट कहाँ से आएगा, दे नो वेरी वेल कि हमको पत्थर पे बैठ करके सॉल्ट ले लेना है. थर्ड थिंग्स कि आपके कैंपस में हम जितना लोग फ्रूट खाते हैं, फ्रूट कंज्यूम किया, जो वेस्ट फ्रूट जो हम लोग खा करके फेंक देते हैं वो भी किसी का खाना हो सकता है. आप अगर छोटे से एरिया में एक डस्टबिन बना ले और उस डस्टबिन में उस फ्रूट्स को डालते रहे, तो जैसे वो एक स्पॉयल होने लगता है तो उसमें से उसका फ्रक्टोज बाहर आता है, तो लॉट्स ऑफ बटरफ्लाई दे कम फॉर दोस फ्रक्टोज, उसके जूस के लिए वहाँ पे आते हैं. तो बहुत सारी बटरफ्लाई आप अपने रोटेन फ्रूट्स के ऊपर देख सकते हैं. और थर्ड फोर्थ थिंग्स कि आप अगर फील्ड में काम कर रहे हैं, बॉडी के ऊपर आपका स्वेटिंग हुआ है, तो बहुत सारे बटरफ्लाई आपके हाथ पे बैठ के आपका सॉल्ट लेते हैं.
तो बहुत सारे कंट्रीज ने आपका इको टूरिज्म में इसको अपना लिया। आप दुबई दुबई में आप जाएंगे वहाँ पे बटरफ्लाई पार्क में, तो वहाँ पे लोग क्या करते हैं, आपके हैंड्स पे बहुत सारा सॉल्ट स्प्रे कर देते हैं, और जैसे आप अंदर जाते हैं तो बटरफ्लाई आर सिटिंग इन योर हैंड, तो उनको बहुत मजा आता है कि अच्छा देखो, तो बटरफ्लाईज आर ऑल्सो द वेरी वेल इकोसिस्टम प्रोड्यूसर्स फॉर दिस मनी अर्नर ऑल्सो, कि आप बहुत सारा इको टूरिज्म से पैसे इससे बढ़ावा दे ले सकते हैं। तो एक छोटे छोटे जगह पे एक छोटे छोटे पार्क बना करके, बटरफ्लाई गार्डन बना करके, और अच्छा सा अच्छा लोग अर्न कर रहे हैं, तो व्हाई नॉट इन इंडिया आल्सो। तो हम इंडिया के अंदर भी क्यों नहीं ऐसा कर सकते कि एक ऐसे नेचर रिजर्व, बटरफ्लाई नेचर रिजर्व बना करके वहाँ हम इस तरह के काम को कर सके। सो अनदर थिंग्स, अगर आपके एरिया का इकोसिस्टम बैलेंस है, वहाँ पे बहुत सारा बर्ड्स है, तो बर्ड्स अगर है तो वो बीट भी करेगा। बर्ड्स बीट जो होता है वो सॉलिड होता है, तो उसके सॉलिड के अंदर में जो बर्ड ग्वानो जो होता है, यूरिक एसिड जो है इसका सॉलिड है, तो कुछ बटरफ्लाई आती है और उसको बैठ करके उसका सॉल्ट लेने की कोशिश करती है। अगर उसका सॉल्ट नहीं ले पाती है तो दे रिलीज द लिक्विड सब्सटेंस बाय देयर एब्डोमेन, और जैसे वो गीला हो जाता है देन इंसर्ट देयर प्रोबोसिस और उसका सॉल्ट ले लेती है। एंड लास्ट वन, दिस वन इज दिस, कोई ऐसा इनसे कोई मैमल मर रहा है, कोई फिशेज मर रही है, कोई क्रैब मरा हुआ है, जैसे वो डिके होता है तो उसका जो फर्मेंटेट बाहर आता है, तो उसके लिए भी बहुत सारी बटरफ्लाइज वहाँ पे उसके मिनरल्स को लेने के लिए आती है। तो फ्लावर केवल इम्पोर्टेंट नहीं है, उसको अगर छोटे छोटे अगर इस तरह के आप सिस्टम देते हैं तो यू हैप्पली कैन सी द लॉट्स ऑफ बटरफ्लाई इन योर स्मॉल सराउंडिंग। सबसे इम्पोर्टेंट है एक लाइफ, एक जिंदगी, एक इंसेक्ट की जिंदगी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये इकोसिस्टम ओपन इकोसिस्टम है, इसमें प्रे प्रीडेटर रिलेशंस इतना ज्यादा है, इसको किस तरह अपने आप को एडॉप्ट करना है। सो ही लर्न वेरी ब्यूटीफुली कि हम किस तरह से जिंदा रह सकते हैं। तो आप इसकी स्पेसिफिक प्लांट आपके घर में, आपके कैंपस में, आपके लॉन में अगर है, तो ये सुंदर वाला जो बटरफ्लाई आप देख रहे हैं ये लाइम बटरफ्लाई है। अगर कोई भी सिट्रस प्लांट, कोई भी नींबू का पौधा आपके पास में है तो ये बटरफ्लाई वहाँ पे आती है, आती है, देखती है कि अच्छा आपका ये प्लांट बहुत अच्छा है, तो फिर वो मेटिंग पार्टनर सेलेक्ट करती है, देन दे मेट देम एंड ले एग्स ऑन द प्लांट लीफ। देखो ये 150 मिलियन साल से चली आ रही, इसने बहुत कुछ जीने के दायक अपने आप को सीखा है कि किस तरह से नेचर में सर्वाइव करना है। तो इसने एग लेइंग करना सीखा, तो पत्ती के ऊपर एग लेइंग करना सीखा होगा धीरे धीरे, लेकिन बहुत सारे प्रीडेटर इसके अंडे को खा जाते होंगे, बहुत सारे हार्श कंडीशन में धूप से इसके अंडे खराब हो जाते होंगे। तो सी लर्न्स अबाउट हाउ टू ले इन साइड द लीफ ऑफ दिस प्लांट, ना नीचे उसके लोअर साइड ऑफ दिस प्लांट, कि पत्ती के नीचे किस तरह से अंडे दिए जा सकते हैं। तो वो पत्ती के नीचे देता है, और जो हर पत्ती का जो निचला भाग होता है उसके अंदर बहुत सारे स्टोमेटा होते हैं जो खुलते हैं, तो वहाँ पे थोड़ा कूलिंग रहता है, तो अंडे को एक टेम्परेचर मिलता है, और फिर जैसे ही अंडा हैच होता है, एक अंडे को हैच होने में 3 days to 7 days लगता है, और 7 दिन के अंदर में जैसे ही पहला कैटरपिलर इसका लार्वा बाहर आता है, सो यू दिस इज दिस यंग लार्वा जो होता है, इसका पहला खाना जो है अपना एग सेल है, अपने अंडे का जो बचा हुआ सेल है उसको खाता है। तो सम रिसर्चर्स सेज कि अपने एविडेंस को खत्म करता है कि नो कैन प्रीडेटर आईडिया अबाउट कि हम यहाँ से पैदा हुए हैं, कि उसके स्मेल से वहां पे ना आ पाए। धीरे धीरे अपने पत्तियों के ऊपर आता है और उसका जॉज मॉडिफाइड होता है चीविंग एंड कटिंग टाइप, और पत्ती खाना शुरू करता है। तो एक यंग लार्वा जो है अपनी बॉडी से 8 to 10 times तक खाना खा सकता है, वो लगा रहता है, खाना खाने में लगा रहता है। और इसका जो टाइम पीरियड है, जैसे जैसे एडल्ट लार्वा में कन्वर्ट होता है, फिर एडल्ट लार्वा जो होता है प्यूपेशन फॉर्म में जाता है, तो जो ये लार्वल स्टेज है वो केवल फीडिंग स्टेज है, इसी स्टेज में वो खाना खा सकते हैं। लेकिन जैसे ही प्यूपेशन से स्टार्ट होता है तो वो किसी भी ट्विग से, एक थ्रेड से हैंग हो जाता है, जस्ट लाइक ए बर्ड बीट। और ये बर्ड बीट जो है इस स्टेज में ये खाना नहीं खाएगा, इस स्टेज में वो डारमेंसी में पड़ा रहता है। तो इसके अंदर में बॉडी
फॉर्मेशन होता है, इन्होंने जेनेसिस, इसके अंदर में बहुत सारे ऑर्गन्स फॉर्मेशन होगा, इसका विंग बनेगा, लेग बनेगा, सब चीज बनता है। और फिर इन्होंने द क्राइसिलिस, क्राइसिलिस मीन्स आउटर हार्ड से इसका जो कवर होता है थोड़ा प्रोटेक्शन के लिए हार्ड होता है, और धीरे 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 इसमें चेंजिंग है कि आप ये ब्लैक कलर देख रहे हैं, फिर ये ब्राउन कलर हुआ, और ये द लास्ट प्यूपा, देन दे ब्रश देयर प्यूपा सेल एंड द ब्यूटीफुल बटरफ्लाई दे कम आउट, और एक सुंदर सा एक तितली जो है बाहर आता है, फिर वो अपने बॉडी के अंदर में अपने एब्डोमिनल फ्लूइड को अपने वेनल सिस्टम में फ्लो करती है, और फ्लो करने के बाद में सी रेडी टू फ्लाई फॉर दिस नेचुरल हैबिटेट। तो वेयर इज द नेचुरल हैबिटेट, कहाँ है वो, कहाँ जाएगी ये, किस तरह से यू रह सकती है? तो आपका दायित्व है, आपका रोल है, बी ए साइंटिस्ट, बी ए एजुकेटर, बी ए इंजीनियर, बी ए प्रोफेसर, ऑल ऑफ यू आर द रोल टू हाउ टू कंजर्व योर नेचर, किस तरह से अगर हम नेचर को कंजर्व कर सकते हैं, विदाउट नेचर वी कांट सर्वाइव। तो इसका बहुत बड़ा दायित्व है, इसका बहुत बड़ा रोल है, हम किस तरह से इसके साथ में प्ले कर सकते हैं। तो अगर ज्वाइंट हैंड है तो वह फिर से बटरफ्लाई हमारे घर को आएगी, और दी आर द मेन इंडिकेटर फॉर दिस प्योर एयर, एयर दिस प्योरिटी ऑफ द एयर, कि आप जहाँ पे है अगर बटरफ्लाई दिख रहा है तो आप वहाँ के किसी भी बैरोमीटर्स का यूज नहीं करना, आपको आसानी से वहाँ का ऑक्सीजन आप ले सकते हैं। सो एलिमेंट्स है, क्या एलिमेंट आप गार्डनिंग एलिमेंट्स कौन कौन सा यूज करना है, तो मैंने पहले ही बताया कि कैटरपिलर का हॉस्ट प्लांट कंपल्सरी है। अगर बटरफ्लाईज को आप देखना चाहते हैं तो कैटरपिलर का आपका जो भी स्पेसिफिक प्लांट होगा उसको लगाना होगा। नेक्टर प्लांट, जो आप वाइल्डर नेक्टर प्लांट है, वाइल्डर नेक्टर प्लांट को आप ज्यादा से ज्यादा यूज करें, और कुछ एरिया हो सकता है तो कैंपस में प्लीज वाइल्ड पैच छोड़े, जिसमें घास होगी, बहुत सारे बूसेज होंगे, तो जितने भी इंसेक्ट है, इंसेक्ट आर द कोल्ड ब्लडेड, वो रात में जैसे होता है टेम्परेचर लो होता है तो फ्रीज हो जाते हैं, फिर जैसे धूप होता है तो अपने बॉडी टेम्परेचर को बढ़ाते हैं बास्किंग करके, और फिर रेडी टू फ्लाई। तो कुछ छुपने के लिए, रूस्टिंग करने के लिए कुछ ऐसा वाइल्ड एरिया जरूरी होता है, तो वो एरिया है तो वो बटरफ्लाईज वहाँ पे इंसेक्ट रहेगा, और फिर आपको आसानी से देखने को मिल सकता है। सो आइडियल इकोसिस्टम क्या है, कि हम लोग अपने कैंपस में, अपने घरों में, अपने घर में आसपास में जो भी हमारा माली भैया आपका मेंटेन करता है, तो जैसे ही ये कैटरपिलर देखता है वो बदर्ड हो जाता है, अच्छा अभी तो हमारी प्लांट को डैमेज कर देगा, सो दे गो इन द मार्केट परचेज लॉट्स ऑफ पेस्टिसाइड, और फिर आपके पौधों पर स्प्रेड कर देता है, तो सारे इंसेक्ट मर जाते हैं, वो खुश हो जाता है कि अच्छा हमने कैटरपिलर को मार डाला। सो कैटरपिलर आपके प्लांट को कभी भी डैमेज नहीं करता है। द रोल ऑफ द नेचुरल इकोसिस्टम टू कट एंड प्रून बाय द कैटरपिलर, कि कैटरपिलर एक सीजन में आता है और आपकी जो नरम पत्तियां हैं उनको खा लेता है, तो आपके प्लांट का ट्रिमिंग हो जाता है, और फिर उसमें से नए नए ब्रांचेज आते हैं, और बहुत प्लांट आपका हेल्दी हो जाता है, आपके प्लांट को कोई भी नुकसान नहीं होता है। थर्ड थिंग्स कि आप कोई भी अपने कैंपस में, घर में प्लांट अगर लगा रहे तो आप प्लीज उसका एक बार सजेशन ले ले कि हम यहाँ के ही पौधों को ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा दें, तो अगर वहाँ का पौधा होगा तो वहाँ की स्पेसीज आपको ज्यादा से ज्यादा वहाँ पे देखने को मिलेगी। और सबसे जरूरी है कि आप अपना माइंड सेट करें, हमारा अगर माइंड सेट है तो कोई भी पॉइजन नहीं यूज किया हमने, कोई भी हमने ट्रिमिंग प्रूनिंग नहीं किया, कोई भी हमने अपना सारा इन्वेसिव प्लांट को हटाया, नेटिव प्लांट को बढ़ावा दिया, तो ये गार्डनिंग जो है आपका ये आइडियल इकोसिस्टम मेंटेन करता है। और आइडियल इकोसिस्टम में केवल आपका बटरफ्लाई नहीं, सब लोग होंगे वहाँ, वास्प होंगे वहाँ पे, बीज होंगी वहाँ, बम्बल बीज होंगे वहाँ पे, बीटल्स होंगे, तो हमारे छोटे जो घर के इंसेक्ट जो आने वाली जनरेशन है उनको बहुत सारे सब चीज आपके सराउंडिंग में देखने को मिल जाएगा, नहीं तो वो किताबों में बंद होकर के रह जाएंगे। तो प्लीज अगर आप मेंटेन करना चाहते हैं तो इस तरह से आपको करना होगा, तो ये आपका एक आइडियल इकोसिस्टम होगा, और इस आइडियल इकोसिस्टम में आप सब चीज मॉनिटर कर सकते हैं। इसनल आपको क्या करना है, कि हमने पहले बताया कि रॉक्स कुछ अगर आपको है तो कुछ रॉक्स को एक जगह रख करके और छोड़ दीजिए,
दीजिए और कभी कभी हो सके तो उस पर वाटर ड्रॉपलेट स्प्रेड कर दीजिए, और बारिश में अपने आप बारिश होने के बाद जैसे धूप होता है बारिश होता है तो सॉल्ट के लिए बटरफ्लाई अपने आप नेचुरल प्रोसेस में आ जाता है। सो कुछ एरिया अगर आए तो छोटा सा एक क्यारी नुमा आप मड पडलिंग एरिया बना सकते हैं, उसमें काऊ डंग और सॉयल को मिक्स करके और उसमें थोड़ा सॉल्ट स्प्रे कर देते हैं तो ये बहुत एक सुंदर सा एरिया बन जाता है जिसमें पानी स्प्रे जैसे ही वाटर का स्प्रेइंग करते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे मेल बटरफ्लाई पडलिंग के लिए आ जाते हैं। और शेल्टर जो है इसका आपको क्या शेल्टर देना है कि आप कुछ ग्रासेज और कुछ बूसेज एरिया जो मेंटेन कर रहे हैं वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि उसमें जो है आपके इंसेक्ट हाइड होते हैं, सब लोग हाइबरनेट करते हैं तो इस तरह से वो छुपते हैं और आसानी से रह लेते हैं। स्ट्रेटा वेरिएशन इसका कोई नहीं है, आप अगर 10th फ्लोर पे रहते हैं 12th फ्लोर पे रहते हैं तब भी आप छोटा सा एक बटरफ्लाई गार्डन मेंटेन कर सकते हैं और वहाँ पे बहुत सारी बटरफ्लाईज को देख सकते हैं। एक हमारे बहुत अजीज कुलीग है आईपी यूनिवर्सिटी के डॉक्टर सुमित ढोकिया सर, सी ही लिव इन दिस 10th फ्लोर इन द्वारका एंड ही मेंटेन स्मॉल बटरफ्लाई गार्डन एंड इस महीने में उन्होंने 14 स्पेसीज रिपोर्ट किया है कि हमारे यहाँ 14 तरह की बटरफ्लाई आ रही है। तो आप सोचो 10th फ्लोर पे 14 तरह की बटरफ्लाई देखने को मिल सकता है, तो व्हाई नॉट वी मेंटेन कि हम लोग केवल ऐसे ऐसे फूल लगाते हैं जो कि इंसेक्ट तक नहीं पूछता है। गुलाब पे कभी भी आप किसी भी बटरफ्लाई को बैठते हुए नहीं देख सकते हैं बिकॉज उसमें कुछ ऐसा नेक्टर होता ही नहीं है, सो हम लोग ज़्यादा गुलाब लगाते हैं। तो उस तरह के प्लांट्स को बढ़ावा दीजिए जो इंसेक्ट भी उसको पसंद है और हमें भी पसंद हो। एंड रूटीन फ्रूट जो भी हम घर में फ्रूट्स लाते हैं पिलिंग करते हैं तो उसको आप गार्बेज में ना डाल करके एक इस ऐसे एरिया में रखिए जहाँ पे बहुत सारी बटरफ्लाईज उसके फ्रक्टोज को ले सकते हैं। तो बहुत सारी बटरफ्लाईज नॉट ये नेक्टर लवर नहीं है, इसको इस तरह के जूसेज चाहिए तो आप फ्रॉम रूटेन फ्रूट से आप दे सकते हैं। तो इस तरह के छोटे छोटे एडिशनल्स आप एलिमेंट्स लगा करके और बहुत सारी बटरफ्लाईज को वापस बुला सकते हैं। सो प्लांट में जो स्पेसिफिक हॉस्ट प्लांट का क्या रोल है, हमने पहले ही बताया कि प्लांट है तो बटरफ्लाईज आपके पास आएगी, अगर करी पत्ता है तो ये वाली बटरफ्लाईज आपके पास आएगी, एकदम मॉर्मन बहुत सुंदर सी बड़ी सी बटरफ्लाईज होती है, ये होती है मॉर्मन बटरफ्लाई आपके करी पत्ते पे आती है और जो मुलायम पत्ते हैं उनके ऊपर एग लेइंग करती है और इसका कैटरपिलर खाता है और इसके अपर पोर्शन को ट्रिम कर देता है, फिर नीचे से बहुत सारी ब्रांचेज निकलती है और ढेर सारी पत्तियां आती है। तो आप बदर ना होइए, आपको करी खाने के लिए बहुत सारी पत्तियां मिल सकती है और बटरफ्लाईज भी जिंदा रहेगा आपका करी भी रहेगा, तो प्लांट्स को कोई भी लॉस नहीं होगा और इंसेक्ट अपनी जिंदगी पूरा कर लेता है। इसमें एक अपने जिंदगी जिंदा रहने के लिए इसने क्या सीखा कि एक दूसरी बटरफ्लाई जो इसकी जो फीमेल है ये इसका ये लाल होता है ये, और एक कॉमन रोज बटरफ्लाई का भी एब्डोमेन रेड होता है। तो कॉमन रोज बटरफ्लाई टॉक्सिक होती है और ये नॉन टॉक्सिक होती है, तो नॉन टॉक्सिक टॉक्सिक का मिमिक करती है कि मैं भी कॉमन रोज हूँ, अगर मेरे को कोई खाएगा तो वोमिट होने लगेगा, तो बर्ड्स आर रिवाइडेड कि अच्छा ये वाली भी वैसी है इसको नहीं खाना चाहिए। तो दिस कलरेशंस एंड मिमिक्री आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टू सर्वाइवल इन द नेचुरल इकोसिस्टम, कि किस तरह से हम नेचर में सर्वाइव कर सकते हैं। तो सी लर्न वेरी वेल अबाउट द नेचर कि हम नेचर में किस तरह से रह करके अपने आप को मिमिक करके, बिकॉज फीमेल्स आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टू हाउ टू प्रोड्यूस देयर प्रोजेनी, मेल तो चला भी जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है दूसरा मेल आ जाएगा, देन द फीमेल हैव द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग्स कि हाउ टू प्रोड्यूस देयर प्रोजेनी, सी लर्न टू हाउ टू मिमिक टू सर्वाइव इन द नेचर। एंड द सेकेंड वन यू सी द बार्लेरिया है, जो बज्रदंती पीली बज्रदंती इसको बोलते हैं, पीली बज्रदंती आपके पास में है तो ये सुंदर सा लेमन पेंजी बटरफ्लाई आपको देखने को मिलेगा। ये बार्लेरिया एक ऐसा हार्श प्लांट है कि आप कहीं पे भी हार्श कंडीशन में भी लगा दीजिए, एक दो महीना पानी भी नहीं दोगे तब भी ये चलता रहता है और इसका लार्वल प्लांट को यूज कर लेता है और विंटर में इसमें इतना अच्छा ब्लूमिंग होता है, पीले फूल आते हैं कि बहुत सारा नेक्टर भी हो जाता है। तो
आप वज्रदंती को भी बढ़ावा दे सकते हैं, लगा सकते हैं, गमले में भी लगा सकते हैं, नीचे अगर है तो लॉन में लगा सकते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लांट आपके लिए। लेकिन इस बटरफ्लाइज को देखो कि इसने क्या सीखा जिंदा रहने के लिए, कि इसने अपने ऊपर कुछ इस तरह की स्पॉट डेवलप किया। दोज स्पॉट दे हेल्प नोन एज द कैटाइज। कैटाइज मीन्स अगर ये किसी भी प्लांट के अंदर में छुपा हुआ है तो कोई भी प्रीडेटर दूर से देखता है तो दिखता है कि अच्छा वो वहाँ पे कोई बड़ा प्रीडेटर बैठा हुआ है, तो वहाँ से वो दूर भाग चला जाता है। तो मोस्टली बटरफ्लाई दे लर्न हाउ टू सर्वाइव इन द नेचर। थर्ड वन इज द एनर्मिया। एनर्मिया एक हेज प्लांट है जो हर जगह एक हेज बनाने के लिए लोग यूज करते हैं, घरों में भी यूज करते हैं और कैंपस एरियाज में भी यूज करते हैं। तो एनर्मिया में एक सुंदर सा बटरफ्लाई जो आती है कॉमन सिल्वर लाइन। कॉमन सिल्वर लाइन का ये हॉस्ट प्लांट है, लार्वल हॉस्ट प्लांट है। इस पे ये एग लेइंग करती है और एग लेइंग करने के बाद में हम लोग क्या करते हैं, जुलाई अगस्त सितंबर में हम लोगों को ये हेज अच्छा नहीं दिखता है तो हम लोग ट्रिमिंग कर देते हैं, खटाखट खटाखट काट के अलग कर देते हैं। तो इसके जितने भी लार्वा कैटरपिलर्स एक सब सबको डैमेज कर देते हैं। फिर हमको कहाँ से वो आपको सिल्वर लाइन बटरफ्लाई। तो आप जहाँ पे भी एनर्मिया मेंटेन कर रहे हैं तो प्लीज उस एरिया को ट्रिमिंग प्रूनिंग कटिंग ना करें। अगर उसको नहीं करते हैं तो आपको ये सुंदर वाली बटरफ्लाई आसानी से देखने को मिल सकती है। इस बटरफ्लाईज ने अपने जिंदा रहने के लिए क्या सीखा है, आप देखो पीछे इसका एक ये फॉल्स हेड है। दिस वन इज द फॉल्स हेड। जब पत्तियों पे फूलों पे बैठी रहती है तो अपने फॉल्स हेड को ब्लिंक करती रहती है, और जैसे ही कोई भी प्रीडेटर किसी भी प्रे को कैच करता है तो उसका थ्रोट पकड़ता है सीजिंग के लिए कि आसानी से वो मर सके। तो जैसे ही प्रीडेटर आता है उसको फॉल्स हेड पकड़ता है तब तक वो भाग जाती है। तो सी लर्न हाउ टू सर्वाइव इन द नेचर। सो एनर्मिया है तो आपको सुंदर सा सिल्वर लाइन भी देखने को मिल सकता है। एंड दिस अनदर इज द ब्रायोफिलम कैलेंचू। इट इज द वेरी इंपॉर्टेंट प्लांट कि कहीं पे भी इसको आप लगा सकते हैं। और ये जो प्लांट है इसका प्रोपगेशन लीफ से होता है। ये ऐसा प्लांट है जिसकी पत्तियों से आप प्रोपगेट कर सकते हैं, बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। तो अगर ये ब्रायोफिलम है तो आपको ये रेड पीरोट भी हर जगह आपको देखने को मिल सकता है। तो आप इस तरह के प्लांट को आप बढ़ावा दीजिए और बहुत सारी बटरफ्लाईज को अपने पास बुलाइए। आपके पास में नींबू का पेड़ है, हमने बताया था कि नींबू का पेड़ जो है लाइम बटरफ्लाईज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कि यहाँ पे लाइम बटरफ्लाईज बहुत सारी आ जाती है आपके नींबू पे, और एक छोटी जो है लाइम ब्लू भी आती है इस पे एग लेइंग करने के लिए। तो बड़ी और छोटी दोनों बटरफ्लाई आपके ऊपर यहाँ पे देखेगी। इसका जो कैटरपिलर है इसका देखो कि इसका जो टोंग है ये स्नेक की तरह बाहर निकला हुआ है, तो ये अंदर बैठा रहता है तो बाहर टोंग को निकालता रहता है। तो मोस्टली प्रीडेटर देख के डर जाते हैं कि कोई स्नेक है वहाँ पे। तो मोस्टली बटरफ्लाईज एंड द कैटरपिलर दे लर्न टू 150 मिलियन ईयर एंड हाउ टू सर्वाइव इन द नेचुरल इकोसिस्टम। अनदर वन इज दिस आल्सो द हेज प्लांट। ये जो प्लम्बैगो है एक थोड़ा नीला है, एक थोड़ा सफेद है, एक जो ये हमारा जो सफेद वाला है ये वाइल्ड है और ये वेरिगेटेड है। तो इसमें वो एक सुंदर सा बटरफ्लाई जेब्रा ब्लू का ये हॉस्ट प्लांट है। इसमें भी बहुत सारे जेब्रा ब्लूज आप देख सकते हैं अगर एक जगह आपका ये प्लांट है तो। और इतना अच्छा नेक्टर होता है कि बहुत सारी छोटी बटरफ्लाईज यहाँ नेक्टर के लिए आती रहती है। तो इस तरह के एरिया को आप मेंटेन करके बहुत सारी बटरफ्लाईज का एक हैबिटेट बना सकते हैं। एंड अनदर वन इज द पैशन फ्लावर। कि पैशन फ्लावर अगर आपके पास में है तो वहाँ पे आप एक सुंदर सा एक टॉनिक ऑस्टर बटरफ्लाईज को देख सकते हैं। टॉनिक ऑस्टर जो है एक वेन है, आपके दीवार पे भी चढ़ सकता है ये प्लांट और आपके रेनिंग में भी अटैच होकर के रह सकता है। तो बहुत सुंदर सा फ्लावर बियर है, बहुत सारे लीफलेट्स है, तो एक सुंदर सा बटरफ्लाई वहाँ पे आपको मिल सकती है देखने के लिए। एंड दिस वन इज दिस कंथारी। कंथारी या मांस तोड़ी या इसको हिंस भी बोलते हैं। अरावलीज का ये इम्पॉर्टेंट प्लांट है, दिल्ली एनसीआर में हर जगह मिल जाता है। और इस पे एक बहुत सुंदर सी बटरफ्लाई आती है व्हाइट ऑरेंज टिप, और दूसरा पाइनियर, ये दोनों बटरफ्लाईज का हॉस्ट प्लांट है, इसके ऊपर ये एग लेइंग करते हैं। तो अगर ये प्लांट आपके पास में है तो आप इस बटरफ्लाईज को वहाँ पे मॉनिटर कर सकते हैं। एंड अनदर वन इज द साइकस रिवोलूटा। साइकस जो है इस तरह के साइकिड्स बहुत सारे हम कैंपस में भी घरों में भी लगाते हैं, एक सुंदर दिखने वाला पौधा है। तो
इस पे एक बटरफ्लाई ने अपना एग लेइंग करना सीखा, प्लेन क्यूपिड। प्लेन क्यूपिड जब इस पे एग लेइंग करना सीखा तो इसका टॉक्सिक जो इसका प्लांट है, साइकस का जो प्लांट होता है थोड़ा टॉक्सिक होता है, तो कैटरपिलर जब इसके प्लांट को खाता है तो इसके बॉडी के अंदर टॉक्सिसिटी आ जाती है, और वो टॉक्सिसिटी कि कोई भी बर्ड्स इसके कैटरपिलर को नहीं खा सकता है, अगर खाता है तो उसको वोमिट होने लगता है। थर्ड थिंग्स कि ये बटरफ्लाई का जो कैटरपिलर है, जैसे इसमें मेटामॉर्फोसिस होता है, बॉडी बढ़ता है तो आउटर सेल्स और उसके लिक्विडी सब्सटेंस बाहर आते हैं, तो इसका जो टेंडिंग है वो आंट करता है, या म्यूचुअलिज्म होता है कि आंट को भी कोई लॉस नहीं होता है और कोई कैटरपिलर को भी कोई लॉस नहीं होता है। एंड दिस वन इज द इंडियन पॉम बॉब, कि हम लोग सब लोग पॉम घरों में अपने अपने ऑफिस एरियाज में हर जगह पॉम लगाते हैं, तो पॉम के ऊपर में एक बहुत सुंदर सी बटरफ्लाई आती है, इंडियन पॉम बॉब। इसका एक देखिए कितना सुंदर है, जैसे डोम से। एंड उसका कैटरपिलर जब दो पत्तियों को फोल्ड करके उसके अंदर रहता है और फिर बाहर निकल के पत्तियों को खाता रहता है, अपने लाइफ साइकिल इसी के ऊपर कंप्लीट करता है। तो इसको आप किसी भी फ्लोर पे रहते हैं तो वहां पे ये बटरफ्लाई आपको आसानी से देखने को मिल सकता है। कैलोट्रॉपिस जो आंख बोलते हैं, सफेद आंख और पिंक आंख, दो आंख होते हैं, तो सफेद आंख बहुत इंपॉर्टेंट। हिंदू मैथोलॉजी में भी बहुत अच्छा है कि हम लोग पुष्कर जाते हैं तो ब्रह्मा भगवान को इसी का फूल प्रेजेंट करते हैं, और इसे कंजर्वेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखते हैं तो प्लेन टाइगर बटरफ्लाई ज्यादा से ज्यादा जो है देखना है तो आपको आपको आंख का पेड़ होना जरूरी है। ये वाइल्डर होता है, रोड साइड में सबसे ज्यादा होता है, तो जिस एरिया में सबसे ज्यादा ये प्लांट दिखेगा उस एरिया में आपको प्लेन टाइगर बहुत ज्यादा दिखेगा। प्लेन टाइगर जब एग लेइंग करती है, इसका कैटरपिलर इसकी पत्तियों को खाता है, तो इसके बॉडी के अंदर में भी टॉक्सिसिटी हो जाती है और बटरफ्लाईज के अंदर में भी टॉक्सिसिटी होती है, तो कोई भी बर्ड्स इसको खाने से डरता है। जब बर्ड्स खाने से इसको डरता है तो एक दूसरी बटरफ्लाईज ने इसको देख करके अपना भी मिमिक्री शुरू किया है। द डाइनेड एग फ्लाई फीमेल, दे लुक लाइक द प्लेन टाइगर, सी मिमिक आई एम द प्लेन टाइगर, आई एम द टॉक्सिक, नो वन यूज मी, तो कोई भी उसको खाता नहीं है। कास्टर रोड साइड का ये भी प्लांट है कि एक रोड पे आप देखेंगे जहाँ पे कोई भी क्लीनिंग नहीं होता है, तो वहां पे अगर एक कास्टर जम गया तो धीरे धीरे बहुत सारा जंगल बना देता है कास्टर का। तो कास्टर प्लांट में एक बहुत सुंदर सा एक बटरफ्लाई आता है, कॉमन कास्टर। कॉमन कास्टर जो है इन पत्तियों पे एग लेइंग करती है और इसके इसके जो कैटरपिलर है इनके वेन से अटैच होते हैं। इस कैटरपिलर ने क्या सीखा कि अपने ऊपर हेयर डेवलप कर लिया, बहुत सारे माइक्रो हेयर्स बना लिया कि अगर कोई भी लिजर्ड्स या कोई भी बटरफ्लाई कोई भी बर्ड्स अगर उसको खाता है तो बहुत सारे हेयर्स उसके ट्रैकिया में स्टक हो जाते हैं और वो दिन भर वो वोमिट करते करते परेशान हो जाता है, इसलिए वो इन सब कैटरपिलर्स को बटरफ्लाईज को खाने से कतराते हैं। एंड दिस वन इज दिस पॉलीएल्थिया, कि आपके पास में अगर अशोक पेड़ है तो अशोक पे आप एक सुंदर सा बटरफ्लाई कॉमन ये देख सकते हैं, बहुत बड़ी सी और सुंदर सी बटरफ्लाई होती है ये, आप इसका एक देख सकते हैं ये, और इसका ये पहला जो लार्वा है ये एक बर्ड ड्रॉपिंग की तरह होता है, देन दे चेंज देयर कंडीशन एंड दिस वन इज द बिग लार्वा। सो आप जैसे ही इसका पेड़ का ट्रिमिंग कर देते हैं कि अभी अशोक अच्छा नहीं दिख रहा है, बहुत सारी पत्तियां लटक गई है, तो आप ट्रिमिंग कर देते हैं तो बहुत सारे कैटरपिलर और बहुत सारे एग इसका खत्म हो जाता है। तो प्लीज आप अगस्त सितंबर में इसका ट्रिमिंग प्रूनिंग ना करें, तो बहुत सारे कैटरपिलर्स वहां पे बच सकते हैं। देन ये जो कुछ पेड़ है ये यहाँ के निवासी है, जो आपका एक पीलू या जाल है, ये इस पे सालमन अरब बटरफ्लाई ब्रीड करती है जो दिल्ली में बहुत देखने को मिलती थी, लेकिन अभी इस पेड़ की कमी की वजह से कुछ कुछ एरिया में देखने को मिल रही है। जो एल्बिजिया जो सीरीस है, सीरीस का ट्री जो है, सीरीस भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस पे भी कुछ अच्छी बटरफ्लाईज आपको देखने को मिल सकती है, तो सीरीस को भी बढ़ावा दीजिए, पीलू को भी बढ़ावा दीजिए। आपके पास में अगर अमलतास है, अमलतास का पौधा इसमें बहुत खूबसूरत भी दिखता है, बहुत सारे फूल हैंगिंग हो जाते हैं, लेकिन जब पत्तियां रहती हैं इसमें तो पत्तियों के ऊपर दो बटरफ्लाई एग लेइंग करती है, एक इज कॉमन इमिग्रेंट, दूसरा मॉर्टल इमिग्रेंट, दोनों इसके ऊपर एग लेइंग करती है और बहुत अच्छा से इस पर ब्रीड करती है। तो आप अगर कैंपस में है, घर के आसपास में गमले में भी इसको लगा सकते हैं। और अनदर वन इज बेल पत्थर, बेल पत्थर हमारा
माइथोलॉजिकली भी बहुत अच्छा है कि इसको हम पूजा के लिए यूज करते हैं, और इस पे बहुत सारे, अगर लेमन ट्री नहीं है तो बहुत सारी बटरफ्लाइज इसको हॉस्ट प्लांट के तौर पे इसको यूज कर लेते हैं, और इसमें जब फ्लावरिंग होता है तो बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ नेक्टर, तो बहुत सारी बटरफ्लाई नेक्टर के लिए भी इसको यूज करती है। So another one is this albizia, sorry, this the ggfus. ggfus जो आपकी बेर होती है रोड साइड में घरों के आसपास में पहले होती थी, तो इस पे भी छोटी बटरफ्लाईज एग लेइंग करती है, दिस कॉमन रोड कॉमन पीरियड एंड द राउंडेड पीरियड। और ये जो आपका दूसरा जो करील है, हम लोग टीट का जो अचार खाते हैं, पिकल्स खाते हैं, उसका ये पेड़ है, ये हमारा दिल्ली का निवासी है, दिल्ली एनसीआर में बहुत मिलता है, तो अगर ये भी प्लांट आप बढ़ावा देते हैं तो इस पे बहुत सारी गर्ल्स कॉमन गर्ल्स बटरफ्लाईज पे आती है। नेक्टर में कौन कौन से प्लांट आप लगा सकते हैं, तो ये आप अपने फील्ड एरिया में अपने घर के आसपास में देखिए, जो कोट बटन ट्राइडेक्स दिख रहा है क्या, अगर एक प्लांट अगर है तो वो पूरा स्प्रेड करके बहुत सारे प्लांट बना लेता है। ये वाइल्डर है और इतना नेक्टर होता है कि छोटी बटरफ्लाई बहुत इस पे लगी रहती है, छोटी बटरफ्लाईज का बहुत ज्यादा खाना होता है यहाँ पे, तो आप इस प्लांट को ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा दे। कैंपस एरिया में अगर देखते हैं तो आप माली भैया को बता दीजिए कि ये प्लांट को आप अपरूटिंग नहीं करेंगे। दूसरा चीज कि आप अगर लोअर सरफेस ग्राउंड सरफेस को कवर्ड करते हैं, बहुत सारे ग्राउंड कवर प्लांट लगाते हैं, तो वहां पे आपको एक प्लांट जो बड़ेलिया है, बड़ेलिया में भी 12 महीना इसमें ब्लूमिंग होता है, छोटे पीले फूल आते हैं और ह्यूज अमाउंट ऑफ नेक्टर, वहां पे बहुत सारा नेक्टर रहता है, तो बहुत सारी बटरफ्लाईज उसके नेक्टर के लिए आती है वहां पे। एंड दिस वन, हम लोग हर जगह मेरीगोल्ड लगाते हैं, जाफरी लगाते हैं, देसी गेंदा लगाते हैं और कॉस्मस लगाते हैं, तो इसमें बहुत अच्छा सारा बहुत सारा सा नेक्टर होता है। और दूसरा जो है सदाबहार, इसका नाम ही सदाबहार है कि इनमें 12 महीना इसमें फूल रहता है, कभी भी ये फूल इसमें से खत्म नहीं होता है, तो इस तरह के प्लांट्स को आप बढ़ावा दे करके और बहुत सारे नेक्टर प्रोड्यूस कर सकते हैं। इस फूल में देख रहे हैं कि यहाँ पे एक ये हनी भी है और दूसरा यहाँ पे बटरफ्लाई है। बटरफ्लाईज का जो ऑर्गन था, हमने पहले ही बताया कि बटरफ्लाईज अपने 150 मिलियन साल में कोई भी ऐसा स्पेसिफिक ऑर्गन नहीं डेवलप किया जो कि पॉलिनेटर में हेल्प करे। वो प्लांट के फूल पे बैठती है केवल उसका नेक्टर लेने के लिए, लेकिन उसके पॉलिन उसके पैर में चिपक जाते हैं और वो दूसरे फूल पे बैठती है तो उसका पॉलिन ट्रांसफर हो जाता है। लेकिन जो ऊपर जो आप बीज देख रहे हैं, हनी बी देख रहे हैं, तो इसने अपने इवोल्यूशनरी टाइम में अपने आप को ये सीखा है कि अपने हिंड लेग में एक बैग बनाया, इन्होंने द पॉलिन बैग, और इसका जो फोर लेग है, फोर लेग में एक ब्रश होता है, इन्होंने द पॉलिन ब्रश, वो फूल के ऊपर बैठती है और पॉलिन ब्रश को अपने अपने पिछले बैग में भरती, पॉलिन्स को भर लेती है और फिर दूसरे पॉलिन पर बैठती, तीसरे पॉलिन पर बैठती है, भरती रहती है। तो बटरफ्लाईज नेक्टर के लिए आ रही है और बीज जो है वो पॉलन के आ रही है। तो दुनिया में जो सबसे बड़ा पॉलिनेटर है, द फर्स्ट रैंक ऑफ द वर्ल्ड इन इज हनी बी, बट द सेकेंड रैंक ऑफ दिस पॉलिनेटर इज बटरफ्लाई। तो बीज और बटरफ्लाईज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिनेटर, प्लीज प्लीज सेव देम। अगर ये नहीं रहेगा, ये नहीं होंगे, तो जो भी आप शाम को सुबह को ब्रेकफास्ट से लंच तक जो भी खाना खा रहे वो नहीं मिलेगा। तो इनका बहुत बड़ा रोल है, उस रोल को प्लीज बरकरार रखने के लिए इनको नेचुरल हैबिटेट देने की जरूरत है। और जो हम लोग जहर हर जगह स्प्रेड कर रहे हैं अपने घरों से लेकर के अपने कैंपस से हर जगह ऑर्चर्ड और फार्मिंग लैंड में, तो हम अपने अपने फार्मिंग जो स्ट्रेटजी है उसको अपनाना पड़ेगा कि किस तरह से कम पेस्टिसाइड जर्मिसाइड और हर्बिसाइड यूज करके हम प्लांट को ग्रो कर सके। दिस वन इज दिस आल्सो द जमैकन स्पाइक, इसमें देख रहे हैं कि प्लांट का ये फ्लावर स्पाइक्स है बहुत सारे, तो इसमें डे टू डे फ्लावर्स आते रहते हैं और बहुत सारा नेक्टर होता है, तो बटरफ्लाईज इसके नेक्टर को लेती रहती है, तो ये भी बहुत अच्छा नेक्टर प्रोड्यूसर्स है।
बर्बीना एक है, बर्बीना भी मार्केट में बहुत अवेलेबल है, आप एक बार लगा करके और ये 12 महीना इसमें फूल रहते हैं, तो आप पिंक कलर, वाइट कलर, पर्पल कलर, इनके फ्लावर्स आप ग्रो कर सकते हैं। एंड दिस एजिरेटम, एजिरेटम इज अ मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर द वाइल्डर एरिया ना, कि आप वाइल्ड में कहीं भी देखते हैं इसमें नीले नीले से फूल छोटे छोटे से होते हैं, और ये इतना नेक्टर इसमें ज़्यादा होता है कि इसमें बड़ी बटरफ्लाई, जितने भी प्लेन टाइगर, स्ट्राइप टाइगर, ब्लू टाइगर, जितनी भी बड़ी बटरफ्लाईज है इसके ऊपर उसका नेक्टर लेने के लिए आते हैं। तो ये नेक्टर बहुत नेक्टर प्रोड्यूसर है, तो आप अगर वाइल्डर एरिया से कुछ प्लांट्स को लेते हैं और अपने एरिया में लगाते हैं तो ये धीरे धीरे बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो जाता है और बहुत सारे बटरफ्लाईज के लिए नेक्टर का काम रोल प्ले करता है। एंड लास्ट वन, दिस वन इज दिस स्पेसिफिक स्पेशल प्लांट फॉर दिस बटरफ्लाई, इन्होंने जैसे क्रोटोलेरिया, क्रोटोलेरिया रेटिवसा हमारे तरफ इधर बहुत ज़्यादा मिलता है, जिसको रेटल वीड या इसको सनई भी बोलते हैं कहीं कहीं पे, तो इसकी इसमें जो एक सैप होता है, प्लांट सैप, प्लांट सैप जितने भी मेल बटरफ्लाईज होते हैं वो लेते हैं, बिकॉज प्लांट सैप इज नोन एज अल्कलॉइड्स। अल्कलॉइड्स आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर दिस मेल for the mating purpose, to insert those all fluid of the male body like this spermatozoa, salt and each and everything in the female body for this development of the eggs. तो उसके लिए ये plant Crotalaria का होना बहुत must है। अगर Crotalaria है तो वहाँ पर आपका sustain ecosystem है, इन सारे plant के साथ साथ इसको भी आप बढ़ावा दे सकते हैं, बहुत सारे butterflies वहाँ पर आप उनको देख सकते हैं। तो किस तरह से हम इस तरह के plant को बढ़ावा दे करके और बहुत सारी butterflies को हम वहाँ पर बुला सकते हैं। अगर ये सारी butterflies हमारे साथ होंगे तो हमारा एक ecosystem maintain होगा, अगर वो इकोसिस्टम मेंटेन्ड है वहाँ पे बर्ड्स भी होंगी, बटरफ्लाईज भी होंगी, सब लोग होंगे। लेकिन अगर हम लोगों के साथ में बर्ड्स अगर जिंदा है तो बटरफ्लाईज का भी होना जरूरी है, क्योंकि बर्ड्स जब ब्रीड करता है उस समय बटरफ्लाईज भी ब्रीड करते हैं। बटरफ्लाईज का कैटरपिलर जैसे ही बाहर आता है तो बहुत सारे बर्ड्स के चिक भी बाहर आते हैं, तो दोनों का बैलेंसिंग है कि एक बर्ड्स को अपनी चिक्स को एक प्रोटीनियस डाइट देने के लिए वो दाना तो चुगा नहीं सकती है, इसलिए उनमें ज़्यादा से ज़्यादा स्पेसिफिक कैटरपिलर्स को फीड कराती है जो कि वो उसका चिक हेल्दी होगा। अगर जिस समय ऐसा कंडीशन आया, ग्लोबल सेट नहीं किया, अपना वार्म अपना फ्लावर्स कंडीशन खराब होने लगा, प्लांट्स सही से ग्रो नहीं किए, बटरफ्लाई सही से एग लेइंग नहीं किया, अगर टाइम से एग लेइंग नहीं हुआ तो बटरफ्लाई बर्ड्स के लिए कैटरपिलर नहीं बना, तो बर्ड्स के लिए कैटरपिलर नहीं बनेगा तो उसके बच्चे जो होगा ड्यू टू द माल न्यूट्रिशंस ऑल आर डाई। तो ग्लोबल वार्मिंग्स का आप जो क्लाइमेट चेंज का आप एक जो स्टडी है वो मोस्टली बेल्ट ऑन दिस बटरफ्लाईज एंड बर्ड्स, कि हम किस तरह से इसको मॉनिटर कर सकते हैं, देख सकते हैं कि जो फ्लाइंग क्रिएचर है वो हमारा किस किस रोल में रोल प्ले करता है। तो आप इसको एक छोटा सा एरिया, सस्टेन्ड एरिया दीजिए, जीरो लेवल पेस्टिसाइड हो, जिसमें बहुत सारे फ्लावरिंग प्लांट हो, बहुत सारे हॉस्ट प्लांट हो, बहुत सारे एल्कलॉइड प्लांट्स हो, तो बटरफ्लाईज आर हैप्पी, दे लीव दैट प्लेस and you can see the lots of butterfly in a small surrounding. So thanks for this small presentation. Thank you so much, sir, for such a wonderful presentation. It was very informative. Thank you so much, sir, for sharing insight with us. We have received some questions for you. One of the participants, Divakar, has asked, if insects have 6 legs, why do painted lady butterflies have 4? Painted ladies have the 4. So firstly, I tell us ki humne pehle hi batana shuru kiya aapko ki this they are the evolutionary modified. Hai na, ye evolutionary modified hai. Hamare paas mein kaan hai, hai na? Humne apne aap apne ears ko hila sakte hai kya? Animal usko hila sakta. We are the also the animal, but we can't move. They are the vestigial organ. But just like those butterfly, they have the 6 leg, hexapods, arthropods. Those legs are the very minute. The most of this, you can see the 4 legs only. This, they are the breast-footed butterflies. They are the breast-footed, the very small legs are there. Bahut chote chote wahan pe pair hote hain.
Thank you, sir. Another question from Pooja Sharma. What does a butterfly do for the environment? They are the environment or the indicator. Indicator species. कि अगर आपके पास में है तो you can happily take oxygens without any reasons. कि आपको उसका monitoring करने की जरूरत नहीं, आप आसानी से वहाँ का oxygen ले सकते हैं. Second things कि किसी भी degradable habitat का study करने के लिए हम butterflies को use करते हैं कि they are the indicator species. Third things किसी भी इकोसिस्टम में फूड चेन होना बहुत मस्ट है. तो इन्वायरमेंट में फूड चेन इज द मस्ट पार्ट. दे प्ले बाय दिस बटरफ्लाई. एंड थर्ड वन, दे आर द सेकेंड लार्जेस्ट पॉलिनेटर ऑफ द वर्ल्ड. कि अगर पॉलिनेटर ही नहीं होगा तो इन्वायरमेंट में प्लांट अपना फ्लावर लेके करेगा क्या? विदाउट पॉलिनेटर दे कांट मेक देयर फ्रूट्स. थैंक यू सर. Another one from Shubham. Why do butterflies die when they touch their wings? So butterfly wings are the hairy. And that's more of how to hold those butterfly. But no one knows the butterfly. They hold the very press system. Na? कि अगर वो बहुत तेजी से press कर देता है तो उसका venals जो उसके वेंस तो बहुत स्ट्रॉन्ग है नहीं, देन दोज विंग्स आर ब्रोकन, दे कांट फ्लाई एंड डाई. अनदर वन फ्रॉम मोहित. व्हाट वेन वी डू टू प्रिवेंट एक्सटेंशन ऑफ बटरफ्लाई? सो मेक ए नेचुरल हैबिटेट. हमारा पूरा टॉक ही इसी पे था. मेक ए नेचुरल हैबिटेट. Please, when you want to see the butterfly, please plant few plants for the butterflies, like this curry patta, lemons, and bryophyllum. Please plant few plants for the butterflies. Another question from Professor Sapna. What statistical method can be used to analyze point count data on butterfly migration? So lots of data are analysis. One is the 30 minute count. When you go for this any places in your lawn, your campus, anywhere, you do this 6 month or 3 month. 3 month, 30 minutes. Every day, not every day, twice a week. And you collect lots of data. And happily you analysis कि कौन सा butterfly हमको जुलाई में दिखा है, कौन सा butterfly अगस्त में दिखा है, कौन सा सितंबर में दिखा है. तो अगर अगस्त वाला सितंबर में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, तो वो अगर नहीं दिख रहा है तो कहाँ चला गया. तो दिस लॉट्स ऑफ स्टैटिकल एनालिसिस यू कैन हैपली यूज फॉर दिस बटरफ्लाई माइग्रेशन, कि वो आपके पास में है या कहीं और चला गया. Another question. Is there any butterfly conservation action plan in India? If any, please share. So, no any action plans are going, but we are talking about this ministry. कि butterflies को भी, they are this our lots of scheduled species, but few action plans are going. कि अभी इसको किस तरह से protect किया जा सकता है. Thank you, sir. Another question from Vishwakarma. Sir, I observed one live butterfly caterpillar. That caterpillar releasing some liquids from its abdomen position. Can you tell the reason why it is showing this character? So, when those caterpillar, they do the metamorphosis, body will be changing. So, lots of liquidy substances and this beads are out. Then the scales are also out. And there's a defense mechanism also. Mostly used in the tending of this caterpillar done by this ant also. So ant are surrounded those area and they protect those caterpillar. Ant jo hota hai caterpillar ko protect karta hai ki ye hamare liye khana dega, aur iska to the mutualism, koi usko bhi loss nahi hota hai aur isko bhi loss nahi hota hai. So this is the protecting mechanism. Lots of mechanisms are for this different things. कि अपने को सेव भी कर सकते हैं और अपने बॉडी को चेंज कर रहे हैं तो लिक्विड सब्सटेंस को बाहर भी निकालते हैं.
Another question from Dr. Narendra Sharma. Arunachal Pradesh is a big hub of butterfly. Though forest is everywhere, but most of them is found in AP, Arunachal Pradesh. So this Arunachal Pradesh is this hub of these butterflies. There's lots of big butterflies, the rare butterflies, they are that place. So lots of things ki he monitor, lots of experts are monitoring that area, ki how the number of the butterfly those area and how to conserve the those area, kis tarah se wahan pe hum conserve kar sakte hain aur kitni species hai, wo sara cheez wahan pe Arunachal mein ho raha hai aur log kar rahe hain wahan pe, bahut sare experts kar rahe hain. Thank you so much, sir. Now I would like to request Dr. Manish Kaushik, sir, to give vote of thanks. I would like to thank management of NIT, chairperson Dr. Sarojini Agrawal ma'am, managing director Dr. OP Agrawal sir, AMD Dr. Neema Agrawal ma'am, and EVP Sri Raman Batra sir, to motivate us to organize the workshop. I would like to thank Director General Professor Praveen Soneja sir for his motivation. I would like to thank Director Dr. Vinod M. Kapsi sir for his motivation. A special gratitude to team Institute Innovation Council who make it possible to organize webinar at a short notice. My heartily thank to Professor Ishtiyaq Ahmed sir to accept our invitation and sharing his valuable thought. I am feeling very thankful towards the participants and Dr. Divya Agrawal to make this webinar a successful event. Thank you all for joining us. Thank you.